औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसाका ग़िज़ाई अज्जा से भरपूर एक लाजवाब जड़ी बूटी है। इसके सेहत के लिए बेशुमार फ़वाइद हैं। खांसी, नज़ला, दमे का इलाज, हाई ब्लड प्रेशर और गले की सोजिश जैसे अमराज का शाफी इलाज है। आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का पाउडर मुख्तलिफ दवाओं में इस्तेमाल होता है। इस पौधे के पत्तों में मुतअद्दिद कीमियाई मुरक्कबात की एक तवील फहरिस्त और तेल इसको तिब्बी लिहाज से मुफीद बनाते हैं। ये बलगम को भी कम करने में मदद फराहम करती है। तबदिक के मर्ज का इसमें कुदरती इलाज है। वसाका का अपनी एंटी माइक्रोबियल खसूसियात की वजह से तबदिक के जरासीम से लड़ने में खसूसी मददगार है। वसाका में सोजिश के खिलाफ खसूसियत पाई जाती है। ये जोड़ों के दर्द और गठिया की सोजन को कम करने में इंतहाई मददगार है। वसाका खून को साफ करने के लिए भी मौजूद जड़ी बूटी समझी जाती है। ये ब्लड प्रेशर को मुतवाजन करती है और दिल की सेहत के लिए इंतहाई मौजू है। वसाका में कुछ ऐसी खसूसियात भी मौजूद हैं जो मसूड़ों के दर्द और सोजन को भी कम करने में मदद करती हैं। वसाका पाउडर और दिगर खालिस व म्यारी अशिया खरीदने के लिए www.chiltanpure.com पर तशरीफ लाएं और मालूमाती वीडियोस तक बर वक्त रसाई के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, ये वीडियो आम मालूमात के लिए है। इस हवाले से अपने डॉक्टर से भी जरूर मशवरा लें।